हेलो भाई, मैं हूँ विनेश कुमार। स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। और भाई ये जो वैगनार है, इसकी मैंने जो है बहुत पहले जो है स्टार्टिंग में वीडियो बनाई थी, जिसमें आप जो है इसका अलार्म वगैरह जो है मतलब उसको ऑन कर सकते हो। या कोई गाड़ी टच करता है, गाड़ी कोई जो है हाथ वाथ मारता है, ठीक है, तो फिर आपकी गाड़ी जो बीप करेगी अगर आपकी गाड़ी लॉक है तो, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने जो है, अब मैंने क्या किया, मैंने अपनी सेटिंग ये ऑन कर दी थी पहले, ठीक है। इसकी लेवल होती है 14 14 तक लेवल होती है इसकी, 15 तक होती, सॉरी, ठीक है। तो 15 तक मैंने पूरी कर दी थी। उसके बाद मैंने जो है अलार्म सेट कर दिया सक्सेसफुल, और सब कुछ हो गया, ठीक है। तो अब क्या होता है, देखो, इसको मैं अगर खोलूँगा तो जो आवाज़ करती है, तो आवाज़ कर रही है ना, इसको बंद करने के लिए इसको अनलॉक करो, तो ये कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये देखो चाबी है मेरा, अब मैंने इसको लॉक कर दिया, लॉक हो गई है। हैं, अब देखो क्या हुआ, इस जो मेरी गाड़ी यहाँ खड़ी थी, तो अभी दीपावली थी ना कुछ दिन पहले, ठीक है। तो हमारे जो है आसपास लोग ना, जो पटाखे वगैरह सब लोग फोड़ रहे थे, ठीक है। तो पता नहीं ये अपने आप ही आवाज़ कर रही थी, ऐसा पता नहीं क्यों कर रही थी आवाज़, ठीक है। उधर कोई पटाखे फोड़ रहा है तो आवाज़ यहाँ हो रही थी, इसे अपने आप ही बिना कोई चाबी के ऑटोमेटिक, ठीक है। तो उनका ये पता नहीं क्यों अपने आप हो रहा है। सब लोग मुझे घर से बोल रहे हैं कि तू कर रहा है चाबी से ऐसा कुछ, तो पर मैं तो नहीं कर रहा था ना, मुझे पता थी ये चीज़। तब मैंने ये चीज़ ट्राई करने के लिए मैंने कहा ये ऐसे ऐसा हो क्यों रहा है, ठीक है। आपकी गाड़ी के साथ भी होता होगा, ठीक है, आपने शायद कभी करके देखना। अब मैं तो क्या करूँगा, तो वो दिखा रहा हूँ। ये दिवाली पटाखे है ना, इसको मैं एक जलाऊंगा वहाँ पर, ठीक है, इतनी दूर, और फिर भी पता नहीं ये आवाज़ करती है यार, इसकी साउंड से, पटाखे की साउंड से ये आवाज़ करती है। इसको लगता है कि जो है मुझे कोई खतरा है, ठीक है, तो इसलिए ये अपने आप मतलब अपना अलार्म इसका स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अब मैं तो आपको दिखा रहा हूँ, अभी देखना। मैं इसको पहले यहाँ जलाता हूँ, फिर देखो करता हूँ एक्सपेरिमेंट। अब देखो भाई, मैं करने वाला हूँ एक्सपेरिमेंट, ठीक है। ये मैंने लगा दी आग, अब आप देखो, ठीक है। ये तो मैंने आग कर दी, और तो चाबी ये देखो रखी है मेरे पास सामने, देखो मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, ये तो अपने आप आवाज़ करेगी। देखो अपने आप ये कर रही है, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, देखो चाबी यारी, इसको मैंने अनलॉक किया, अपने आप बंद हो गई, ठीक है। आपने देखा अभी पटाखा वहाँ जला, ये आवाज़ कर रही है। अब भाई इसकी सिक्योरिटी मतलब समझ रहे तुम, इतनी ज़्यादा हाई है कि जो है इसकी लेवल अगर फुल कर दो आप, तो ये पता नहीं अब मुझे परेशान कर रही है, या इतनी ज़्यादा की सिक्योरिटी हाई है कि ये फीचर है, या फिर जो समस्या क्या, समझ नहीं आ रहा मुझे। तो इसको करने के लिए अब मैंने, अब देखो ये चीज़ आपने देख लिया अभी, ये पटाखे से ये सब हो रहा था। तो दीपावली वाले दिन ना बहुत बहुत सारा जो है ये आवाज़ कर रही थी, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन, अरे वो साउंड हो रही थी वहाँ पर, तो ये आवाज़ कर रही थी। तो मैंने इसको फिर क्या किया, मैंने इसकी सारी सिक्योरिटी कर दी थी कम, ठीक है। उस दिन के लिए मैंने सिक्योरिटी से कर दी कम, तो फिर ये आवाज़ करना बंद हो गई। अब वो देखो, वो बुलेट दिख रही है सामने, ठीक है। और वो बुलेट इसके पास खड़ी कर दो यहाँ पर, ठीक है, और उसकी जो इसको इंजन स्टार्ट कर दो और थोड़ी सी उसको रेस दो, तो फिर भी आवाज़ करती है उसकी साउंड से, बुलेट की साउंड से। ये पटाखे तो बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करता है, उसकी साउंड से भी आवाज़ करती है ये गाड़ी। तो अब मैं देखो, अब इसको करने के लिए से शायद ये मुझे लगता है कि मेरी समस्या हो गई है, क्योंकि अगर मैं जो है सुबह वो बुलेट स्टार्ट करता हूँ तो फिर भी आवाज़ करती है, ठीक है। कोई पटाखा गली में फोड़ दे फिर भी आवाज़ करती है, और ये बंद ही नहीं होती जब तक आप चाबी से इसको अनलॉक नहीं करोगे। अब तो ये 2 3 बार साउंड करिए, अभी मैं लॉक कर देता हूँ। और ये चीज़, हाँ, ये चीज़ वैसे हमेशा लॉक पे ही होगी, ठीक है। अगर आपकी गाड़ी लॉक है, अभी तो अनलॉक हो गई है, मैं लॉक कर दी, अभी ये साउंड होगी, वैसे नहीं होने वाली है। अब देखो, तो मैं करना क्या है, इसको बंद करने के लिए मैं आपको इसका सॉल्यूशन बता दे रहा हूँ। शायद आप परेशान हो गए, मैं तो हो गया हूँ परेशान। तो देखो, मैंने ये खोली विंडो और चलता हूँ अंदर, और आपको दिखा रहा हूँ सारा कुछ, इसको कैसे हटाना है। रेड वाला बल्ब ब्लिंक कर रहा है, और तो इसको होल्ड करना है आपको, इस बटन को। डोर का ऑप्शन आया, ओ सॉरी, हाँ, लाइट, सिक्योरिटी पे होल्ड करना है। 52 लिखा है, इसको होल्ड करना है। SL1 आ गया, इसको फिर से करना है, 1 सेकेंड होल्ड करना है इसको। देखो 1 सेकेंड यार, हाँ, 3 आ गया, ये इसको होल्ड करना है। इसकी लेवल ये L00 है ना, तो इसको ये देखना, अभी देखा 50 पे सिलेक्ट होगी, मैंने पहले कर रखी थी। तो SL ही लिखा है ना, ये सिलेक्ट, SEL लिखा है ना, सिलेक्ट। तो इसको हटा के ना बैक, 1 सेकेंड, 0 आ गया ये, इसको इस पर कर देना आपको 0 पे। अब 0 पे नहीं, एक काम करते हैं, पहले इसको 10 पे करके देखते हैं, शायद इसकी जो लेवल है इसकी ज़्यादा हाई हो गया हो। तो इसको 10 पे सेट करते फिर देखते हैं आवाज़ करेगा या कि नहीं। मैं इसको कर दिया होल्ड, और ये हो गया सक्सेस, ठीक है। अब S4 को करते हैं, 54 को, ये क्या है, इसको करते हैं 10 तक, ये भी भाई 15 तक होगा सिलेक्ट,
इसको हमने 10 तक कर दिया। एस ठीक है, 2 ही आपको करनी है। ठीक है, 2 तो 5 2 तो ये आपका होगा नहीं, इसको आप करोगे इसमें आपको 2 ही मिलेंगे, SL1 SL2। इसको होल्ड करोगे तो सक्सेसफुल आपको सिलेक्ट हो जाएगा। लेकिन हमको तो नहीं करना है जी, हमको तो SL1 ही करना है। कर दिया। अब चेक करते हैं कि मैं सिक्योरिटी 10 तक कर दिया, 15 थी पहले। अब इसको चेक करके देखते हैं कि क्या ये होगा। चलते हैं बाहर। तो भाई देखो गाड़ी मैंने कर दिया लॉक, अरे सॉरी, गाड़ी कर दी मैंने लॉक। ठीक है, ये देखो लॉक हो गई है। अब जो है पटाखा फोड़ के देखते हैं ये आवाज़ करेगी। पटाखा जल गया ये। चलो भाई तो देखते हैं। देखो चाबी हमारे पास ये रही। अब वो देखो पटाखा रहा, तो फिर भी कर रही है यार। ये देखो फिर भी आवाज़ कर रही है 10 पे। मुझे लग रहा है इसको जो है 0 पे ही करना पड़ेगा। अच्छा एक चीज़ करके देखता हूँ कि इस पर 10 पे मैंने कर दिया, ये करेगी कि नहीं आवाज़। हाँ देखो, अगर आप 10 पे कर दोगे तो ये जो है इसकी लेवल कम हो जाएगी। तो ये देखो पहले क्या करता, जिसको खोलोगे तो आवाज़ करती थी, पर ये अब नहीं करती है। देखो मतलब प्यार से खोलोगे तो नहीं करेगी। ठीक है, ऐसे खोलो एकदम से तो वो करेगी आवाज़। तो भाई इसको मुझे लग रहा है इसको 0 ही कर देना चाहिए भाई, अच्छा है, वरना फिर प्रॉब्लम है भाई, तो परेशानी करके रख देगी। रात रात में कोई पटाखे फोड़ते हैं फिर भी ये भाई आवाज़ करती है। मैं तो उस दिन परेशान हो गया था। इसको मैं हटा ही देता हूँ बिल्कुल परमानेंटली। सिक्योरिटी पे जाना है फिर से, S3 को करना है, इसको होल्ड करना है, यहाँ पर ही 0 ही कर देंगे। ठीक है, और भाई S4 को कर देता हूँ मैं, इसको सिलेक्ट होल्ड करना है, सक्सेस हो गया। अब इसका पूरा अलार्म हट चुका है ये। ठीक है, तो कर दो बैक और सारी चीज़ें एंड कर दो ख़त्म। ठीक है भाई, अब भाई चल के देखते हैं, एक बार और ट्राई करते हैं ये चीज़ काम करेगी या नहीं। मैंने इससे कर दिया लॉक। ठीक है, लॉक हो चुकी है ये। अब भाई एक बार फिर से ट्राई करते हैं। मैंने सारी सिक्योरिटी 0 कर दी है। अब देखते हैं आवाज़ करेगी या नहीं। मेरा ठीक है, ये देखो जल रहा है, और जो है मैंने सेटिंग कर दी 0 पर। ठीक है, 0 पर कर दी। अब देखते हैं आवाज़ करेगी या नहीं। और चाबी हमारे पास ये रही, पटाखा वो रहा, गाड़ी ये रही। ठीक है, चलो ये वो फटने वाला है। तो अभी आवाज़ नहीं कर रही है, ये आप देख रहे हो ना, मैंने कुछ किया नहीं, चाबी ये रही, क्योंकि मैंने इसकी सारी सेटिंग कर दी 0 और गाड़ी लॉक थी। ठीक है, ऐसा नहीं है गाड़ी खुली थी, लॉक थी। तो अब भाई आपने देखा इस वीडियो में, अगर आप जो है अपनी गाड़ी के सिक्योरिटी अलार्म को ऑन करना चाहते हो तो आपको ये मुसीबत हो सकती है, मतलब परेशानी हो सकती है। कभी रात में अगर गली में आपको कोई बुलेट निकालेगा तो फिर भी आवाज़ करेगी, कोई पटाखा फोड़ेगा फिर भी आवाज़ करेगी ये। ठीक है, कोई यहाँ तक कि कोई जो है अगर बैलून फोड़ देता है इसके पास में, ठीक है, तो फिर भी आवाज़ करेगी। तो इससे आप परेशान हो सकते हो। हालांकि फ़ीचर है, लेकिन मुझे फ़ीचर तो है ही, अच्छा फ़ीचर है, लेकिन ठीक है, लेकिन अभी तो इस समय मुझे लगता है कि मुझे परेशान करने वाला है। दिवाली जब तक ये अच्छी से नहीं जाती है उसके बाद हम उसको बाद में ऑन कर देंगे इस फीचर को फिर से, जिससे हमारी गाड़ी जो सेफ़ रहे, कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो अभी आपने इस वीडियो में देखा भाई ये जो इसमें प्रॉब्लम है, अरे मतलब जो प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ही है, तो इनको बंद कर दो आप फीचर को अगर आपको परेशानी हो रही है। आप वहाँ से मैंने आपको पूरी वीडियो दिखाई है, अगर उसको ऑन करना है तो वैसे ही आप ऑन कर सकते हो, मैंने दिखाया है, नहीं तो हमारी पिछली पुरानी वीडियो देख सकते हो, उसमें मैंने पूरा डिटेल में बताया है। तो चलो भाई, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो को लाइक करना और चैनल पर सब्सक्राइब करना। और आपको भी जो ऐसी और वीडियो चाहिए तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना। ठीक है, और अगर आपको भी अपनी गाड़ी पे डाउट हो रहा है, अगर आप ये करना चाहते हो तो भाई थोड़ा ध्यान से करना, गाड़ी के ज़्यादा पास में मत रखना पटाखा, ठीक है, थोड़ा दूरी रखना, क्योंकि ये पेट्रोल गाड़ी है। अगर कोई भी गाड़ी है पेट्रोल डीजल हो तो फिर भी इनसे सब दूरी रखना चाहिए ये सब। ठीक है, तो आपकी सेफ्टी के लिए है। और चलो भाई, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी गाड़ी में यही चीज़ होती है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना ये चीज़। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, थैंक यू सो मच।